मुझे एक गाड़ी खरीदनी है और मुझे शोरूम नहीं मिल रहा। ओ वेट, मिल गया शोरूम। यहाँ पे चलते हैं जल्दी से। ओ यहाँ पे तो काफी महंगी महंगी गाड़ियां हैं। ये ऑडी, बुगाटी, लैम्बोर्गिनी। ओ ये स्प्लेंडर यहाँ पे क्या कर रही है? स्प्लेंडर भी इनके बीच में रखी। अरे अंकल, तो यहाँ से जाना रे, ये तेरे औकात के बाहर है। ऐसा मत बोलो अंकल, मैं अभी खरीद लूंगा ये गाड़ी, मैं खरीदने ही आया हूँ। ये तो काय को टाइम खोटी कर रहा है, निकलना है यहाँ से। अंकल आप गुस्सा मत चढ़ाओ, मैं गाड़ी लेने ही आया हूँ, मुझे एक गाड़ी ही लेनी है। मेरे को काय को समझा रहा है तू? अपनी गाड़ी देखा है, कौन सी गाड़ी से आया है तू? अरे वो मेरी फेवरेट गाड़ी है और मुझे एक और भी लेनी है। आपका कुछ ज्यादा ही हो रहा है, मेरे को मारने के लिए आप आ रहे हो ना? आओ आओ यहाँ पे आओ। आपको नहीं मारूंगा, डायरेक्ट आपकी गाड़ियां ही तोड़ दूंगा मैं। अंकल आपने अच्छा नहीं किया मुझे मार के, और अभी खुद यहाँ पे